हेलो गाइस, एक व्हीकल हमारे पास आई है जिसमें मिसफायरिंग इंजन मिसफायरिंग की प्रॉब्लम है। तो चलिए फॉल्ट कोड के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसा कि हम लोगों ने फॉल्ट कोड पे क्लिक किया तो यहाँ पे कुछ फॉल्ट कोड आए हैं, दो एक्टिव में है और एक इनएक्टिव में है। 2182 ये इंजन ब्रेक एक्चुएटर की है। उसके बाद 2771 ये हमारी नॉक सेंसर की है जो कि 24 वोल्ट कुछ मिसिंग होगी। 2765 जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, इससे हमारी मिसफायरिंग होगी। इससे हमारी मिसफायरिंग होने की पूरी चांस होती है हमारी, क्योंकि ये बता रही है इंजन इंजेक्टर बैंक 1 बार कोड आउट ऑफ कैलिब्रेशन। तो आउट ऑफ कैलिब्रेशन है, तो इसे प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा, एडवांस ईसीएम डाटा पे जाना होगा। तो हम यहाँ पे एडवांस ईसीएम डाटा को ओपन कर लेते हैं और हम देखेंगे इससे बार कोड से रिलेटेड ये प्रॉब्लम है, आउट ऑफ कैलिब्रेशन बता रहा है। तो हम बार कोड को चेक करते हैं कि कुछ प्रॉब्लम है या किसी ने चेंज किया है इसकी इंजेक्टर को। यहाँ पे देखिए हाई प्रेशर कॉमन रेल इंजेक्टर सेटअप। तो इंजेक्टर सेटअप में हम जाएंगे और इंजेक्टर की सेटअप को हम चेक करेंगे जिसकी ये कोड आ रही है, जिससे हमारी व्हीकल जो है वो मिसफायरिंग कर रही है। ये हमारी इंजेक्टर कोडिंग वाली व्हीकल है जो कि ये अम्ब्रेला इंजन है, आईजे वाली। तो जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, करंट बारकोड नॉट सेट लिखा हुआ है यहाँ पे, मतलब कोई भी बारकोड इसमें है ही नहीं। तो हमें ये बारकोड चढ़ानी कैसे है ये मैं आपको इसमें बताऊंगा कि बारकोड को कैसे चढ़ाया जाता है और कैसे ये कोड को हमें हटाना है 2765 को। तो जैसा कि आप देख रहे हैं वो एक्टिव में है और वो 4 टाइम्स ऐसा कुछ लिख रहा है। तो ये कंटिन्यूसली ये प्रॉब्लम दे रही है और इसमें जो है मिस फायरिंग हो रही है इस व्हीकल में, और इसकी पिकअप नहीं बन पा रही है। तो हमें क्या है, करंट बारकोड को चढ़ाने के लिए हमें इस जगह पे टैपेड कवर को खोलनी है और टैपेड कवर खोल के और इंजेक्टर के ऊपर में बारकोड लिखी हुई होती है, तो उसे हमें नोट करनी है। नोट करने के बाद हम आसानी से इसके ऊपर में चढ़ा सकते हैं। वो भी मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे ये चढ़ेगी। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे, और 2771 जो कोड है फ्रेंड्स वो तो नॉक सेंसर की, वो भी देख लेंगे। तो जैसा कि आप देख रहे हैं टैपेड कवर को हम लोगों ने ओपन कर लिया है और देखिए यहाँ पे बारकोड जो है वो दिख रही है। तो वो क्लियरली नहीं दिखेगी क्योंकि जो एग्जॉस्ट वाली रॉकर आर्म है ये उससे वो ब्लॉक रहती है। जैसे कि वो हल्का हल्का दिख रही है, देखिए 4M325H ऐसा कुछ दिख रही है। तो हम क्या करेंगे, रॉकर आर्म को ओपन करेंगे। चलिए हम इसे ओपन कर लेते हैं। जितने भी एग्जॉस्ट वाली रॉकर आर्म है उसे हम खोल लेंगे। खोलने के बाद हम इंजेक्टर के ऊपर जो कोड लिखे हुए हैं उसे हम नोट करेंगे एक जगह में। सारी जितने भी कोड हैं, मतलब आपको 6 जो इंजेक्टर है 6 का भी हम लोग यहाँ पे नोट कर लेंगे। चलिए हम निकाल लेते हैं और हम देखते हैं कि इसके ऊपर में किस तरीके के बारकोड होते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे बारकोड ऊपर में मेंशन किए हुए हैं। तो जैसे कि ये देखिए यहाँ पे क्लियर नहीं दिख रहा है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये एक्चुअली यहाँ पे देखिए क्लीन कर लेता हूँ मैं अच्छी तरीके से। क्लीन करने के बाद देखिए यहाँ पे 2D1R7 1MR6 ये इस तरीके के कोड यहाँ पे आ रहे हैं। तो इसी तरीके से हमें जितने भी इंजेक्टर हैं 6 के 6 सारी इंजेक्टर की कोड जो है हमें एक पेपर में नोट कर लेनी है। नोट करने के बाद हमें एक एक करके हमें इंजेक्टर कोडिंग करनी है। वो भी हम देखेंगे, वीडियो की अंत तक बने रहें ताकि आप सारी चीज को समझ पाएं कि कैसे क्या किया जाता है। देखिए यहाँ पे भी हमारी सेकेंड नंबर की भी इंजेक्टर कोड यहाँ पे दिख रहे हैं। तो ये सारे हमें यहाँ पे नोट करनी है। तो ये नोट करके देखिए इस जगह से ये पूरी तरीके से यहाँ साफ दिख रही है LBUY इस टाइप की। तो 6 के 6 हमें रॉकर आर्म को निकाल लेनी है एग्जॉस्ट वाली, और उसे हमें चेक कर लेनी है और बाद में टैपिड हमें मिला लेनी है इसकी। चलिए अब हम यहाँ से हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया, हम 6 वाली भी देखते हैं। चलिए यहाँ से देखिए 6 नंबर वाली है ये देखिए 6 नंबर वाली में भी यहाँ पे लिखी हुई है, ये देखिए A7NR2। तो इसमें अगर बार कोड में अगर किसी तरीके से नोट करने में मिस्टेक होगी फ्रेंड्स तो वो कोड आ जाती है। जैसा कि आपने देखा, हमने ड्राइवर को बोला कि आपने कोड नोट करो, मैं बताता हूँ। तो मैंने बताया और ये कोड नोट किया है। हो सकता है उसमें कुछ मिस्टेक भी हो, तो जिसके वजह से ये हमें यहाँ पे मैसेज आएगी, इसके एक मैसेज आ जाएगी अगर हम मिस्टेक करेंगे। तो चलिए हम यहाँ पे नोट कर लेते हैं 2D1, उसके बाद फिर यहाँ से R, फिर हम देखते हैं यहाँ पे R7, एक एक करके हमें यहाँ पे न्यू बारकोड चढ़ा लेनी है। एक्चुअली क्या है, ये बारकोड नहीं है इसमें जिसके वजह से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो हमें इसे इस व्हीकल को ठीक करके देनी है 2D1R
71MR6 ये हम लोगों ने डाल लिया। पहला नंबर, दूसरा नंबर भी डाल लेते हैं। चलिए वीडियो को थोड़ा स्पीड कर लेते हैं ताकि ये टाइम जो है वो कम लगे। चलिए यहाँ से हम सारी कोड को हम यहाँ से डाल लेते हैं। चलिए यहाँ पे 5वां नंबर भी डालते हैं और यहाँ से हम छठा वाला भी डाल लेते हैं। चलिए 6 के 6 हम लोगों ने डाल लिया। अब फ्रेंड्स इसे डालने के बाद हमें इसे अप्लाई करनी है। तो हमें कितने ये स्टेटस में क्या दिखाती है वो भी हम देखेंगे, स्टेटस सक्सेस हुए हैं या नहीं, ये हमें यहाँ पे देखेंगे। चलिए यहाँ पे हम अप्लाई करेंगे। यहाँ पे अप्लाई की आती है ऑप्शन, यहाँ पे हम अप्लाई कर लेते हैं। और जैसे ही हम अप्लाई करेंगे यहाँ पे ओके करने की एक ऑप्शन आएगी, तो हम यहाँ पे वेट कर लेते हैं थोड़ी देर तक। और ये जैसे ही हमारी सेटअप होगी एक मैसेज आएगी कि हमारी जो है वो कोड वो सही से सक्सेस हुए हैं या नहीं, और कुछ फेलियर हुए हैं वो भी एक मैसेज आएगा। जैसा कि देखिए फ्रेंड्स, ये सिलेंडर 1 और सिलेंडर 3 द फॉलोइंग इंजेक्टर बारकोड फेल्ड राइट टू द ईसीएम, ये ईसीएम में नोट करने से ये फेल्ड हो गया है। देखिए ये हमारे यहाँ पे देखिए इनवैलिड बारकोड, इनवैलिड बारकोड 1 और 3 का इनवैलिड हो गया और बाकी जो है वो सक्सेस हो गया। चलिए इसे कट करते हैं। कट करने के बाद वापस हम तीसरा नंबर को डालते हैं। पहले हो सकता है इसमें कुछ मिस्टेक हम लोगों ने किया है कि एल के जगह में कुछ और लिख दिया है, एल के जगह में चलिए टी करते हैं, शायद वो टी होगा, एक्चुअली लाइन दिख रही थी। चलिए हम यहाँ से अप्लाई करते हैं। वापस अप्लाई करने के बाद हम देखेंगे कि ये हमारी ये तीसरा वाली भी लेती है या नहीं। चलिए इसे हम देख लेते हैं। यहाँ से अब हमारी जो है ये बारकोड देखिए किस तरीके से ओके कर लेते हैं। यहाँ से ओके करते हैं, हमें क्या मैसेज आ रही है वो हम देखेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, ये अभी हमारी सिलेंडर 1 की इनवैलिड बारकोड आ गए, तो हमें अब सिलेंडर 1 की हमें यहाँ पे चढ़ानी है। तो इसमें भी कुछ मिस्टेक हो गई है कोई शायद। तो फ्रेंड्स अगर ये हमारे पास जो स्कैनर है ये हमारे यहाँ से सेल होता है, आप यहाँ से अगर हमारे ये इनलाइन 6 अगर बाय करना चाहते हैं तो विद बैक सपोर्ट के साथ हम उसको सेल करते हैं और अच्छी तरीके से सपोर्ट भी देते हैं। और बहुत लोगों को हमने प्रोवाइड भी किया है कि ये सारे जो स्कैनर है वो प्रॉपरली 100% वर्क कर रही है, इससे आप सारे वर्क कर सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे जो 1 नंबर की इनवैलिड थी उसे भी हमने अप्लाई कर दिया है और हम इसे ओके कर लेते हैं। ओके करने के बाद हम यहाँ से देख लेते हैं कि ये जो 1 नंबर इंजेक्टर की जो कोड थी वो लेती है या नहीं, या उसमें भी और भी कुछ चेंजेस करने होंगे। चलिए यहाँ पे ओके करते हैं। एक्चुअली क्या होता है वो इतना छोटा छोटा लिखा हुआ होता है कि वो थोड़ी सी मिस्टेक हो जाती है। देखिए फ्रेंड्स, ये सक्सेस भी हो गए हमारे। अब हम देखते हैं कि हमारी जो कोड थे वो इनएक्टिव हुए हैं कि नहीं। जब पूरे सक्सेस हो गए, देखिए फ्रेंड्स हमारी वो कोड इनएक्टिव हो चुके हैं। 2765 ये इनएक्टिव हो गए हैं। देखिए ये हमारी जो सक्सेस की जो बार कोड वाली जो कोड थी वो हमारी सक्सेस हो गई है और ये कोड भी इनएक्टिव हो चुकी है। अब हमारी कोड बचती है 2771। तो 2771 के ऊपर में 2-3 वीडियो हमारे चैनल पे बना हुआ है, वहां पे आप देख सकते हैं कि किस किस वजह से ये 2771 जो है वो आती है, ये हमें चैनल पे मिल जाएगी। तो हमें इसमें 24 वोल्ट मिसिंग है, हम लोगों ने चेक किया था इसे, तो 24 वोल्ट इसमें मिसिंग है जिसके वजह से ये 277 कोड आई है। तो हम 2771 को भी हम इनएक्टिव कर लेते हैं अगर हम इसकी कनेक्शन करेंगे तो। देखिए ये भी अब इनएक्टिव हो जाएगा कुछ देर में। देखिए फ्रेंड्स ये इनएक्टिव हो गए, पूरे बारकोड हमारी इनएक्टिव हो गए। फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें। और अगर ये स्कैनर आपको बाय करनी है तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं, ये हमारे यहाँ से सेल होते हैं और ये फुल सपोर्ट के साथ सेल होते हैं। तो आप इनलाइन सिंक्स अगर बाय करने के लिए अगर इच्छुक हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए हम इसे रीसेट कर लेते हैं पूरी तरीके से। रीसेट करने के बाद हम देखेंगे कि हमारी सारी कोड जो है वो चली गई है। अब हमारी जो इस व्हीकल में मिस फायरिंग की जो प्रॉब्लम थी वो प्रॉब्लम सोल्व हो चुकी होगी। चलिए यहाँ पे कोई भी किसी तरह की कोड नहीं है। चलिए अब हम यहाँ से अपनी डिस्कनेक्ट कर लेते हैं।